अस्सलाम वालेकुम। आज हम बनाएंगे बच्चों को लंच बॉक्स में देने के लिए मज़ेदार से रेसिपी। तो यहाँ मैंने एक रेडीमेड नान ले लिया है। आप चाहें तो घर का पराठा या रोटी भी ले सकते हैं। तो इस तरह मैंने सेक लिया है और इसको मैं तेल या घी लगाकर नहीं सेकूंगी। मैंने यहाँ एक अंडा ले लिया, उसमें प्याज और हरी मिर्चें डाल दी है और नमक डाल दिया है। आप चाहें तो उसमें और भी चीज़ें डाल सकते हैं अंडे में। इस तरह डालने के बाद हम तवे पे डाल देंगे, थोड़ी सी काली मिर्चें डाल देंगे और उस पर ये जो सेका हुआ नान है वो डाल देंगे। जहाँ से ज़्यादा पका हुआ है वो अंडे पे रखेंगे और जो कम पका हुआ है उसे बाद में पीछे से सेक लेंगे हम अच्छी तरह। अब इस पर आप चाहें तो चीज़ भी डाल सकते हैं और कोई चिकन वगैरह का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। अब मैंने केचप लगा दिया। अब मैं इसे फोल्ड करके और ये आपको बनाने के लिए दिखाया है मैंने। आप चाहें तो चीज़ का भी इस्तेमाल कर सकते हैं और बच्चों को लंच बॉक्स में दें। बहुत मज़ेदार सी रेसिपी यही है। अगर अच्छी लगी हो तो लाइक करना ना भूलें।